हेलो दोस्तों, नमस्कार। अपना यूट्यूब चैनल अपना लोको परिवार में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो, अभी आरआरसी नॉर्थर्न रेलवे द्वारा जीडीसी की एग्ज़ाम्स ली गई थी। उसमें अभी जीडीसी का रिज़ल्ट आ गया था। उसके बाद अभी टाइपिंग टेस्ट के लिए शॉर्ट लिस्ट किए गए कैंडिडेटों का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है 7 अक्टूबर को। तो दोस्तों, साइको टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट किस आधार पर होगा और इसमें कौन से फार्मूले से टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, जैसा कि आप देख रहे हो RRCNR इस तरीके से लिखोगे गूगल पे तो आपको इस तरीके से कुछ पेज खुल के आ जाएगा। उसके बाद इसको आप RRCNR पे क्लिक करोगे तो आपके सामने ये खुल के आ जाएगा। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो, ये इसका मेन वेबसाइट का पेज है। इस पर आप देखोगे तो आपको यहाँ से कुछ अपडेट मिलेंगी, जो कि ये इस प्रकार से है। तो इसमें आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ पे कुछ अपडेट दिया गया है। इसमें आप देख सकते हो, ये टाइपिंग टेस्ट के लिए दिया गया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप टाइपिंग टेस्ट का देख सकते हो। कुछ हम बता देते हैं आपको डिटेल्स में। हाँ तो दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट की कैसे तैयारी की जाए, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टाइपिंग टेस्ट की किस तरीके से तैयारी की जाए और किस तरह का कौन सी आपकी जो कंपनी है जो टाइपिंग टेस्ट लेगी, किस तरीके से ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट होगा, ये आपको हम बताएंगे। कितना टाइम मिलेगा आपको और कितनी समय में आपको कितने वर्ड्स प्रति मिनट करने हैं और दोस्तों कितनी मिस्टेक आपको छूट मिलेगी, ये सब हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों आपको बताएंगे कि टाइपिंग टेस्ट कैसे करें। आप सोच रहे हो कि टाइपिंग टेस्ट कैसा होगा यार, अब कैसे करेंगे यार, रेलवे जीडीसी का एग्ज़ाम टाइम भी बहुत कम दिया है, 2-3 दिन में क्या कर पाएंगे। तो दोस्तों हम आपको इस वीडियो को बताएंगे, उससे आप 100% पास हो जाओगे। और दोस्तों इस तरीके से अगर आप टाइपिंग करोगे तो दोस्तों 101% आपका सिलेक्शन होने वाला है। दोस्तों तो देखते हैं आगे। दोस्तों इस वीडियो को बने रहो आप वीडियो पे। तो दोस्तों ये RRCNR का जो लेटर है ये आपके गूगल पे मिल जाएगा। दोस्तों RRCNR द्वारा एक लेटर निकाला गया है, ये उसका ऑफिशियली लेटर है जिसके लिए CN नंबर 1/2019 और 1/2020 GDC। तो दोस्तों इसमें आपको टाइपिंग टेस्ट होने वाला है ऑनलाइन। उसमें आपको हिंदी के लिए क्वालिफाई होने के लिए 25 वर्ड प्रति मिनट की एक्यूरेसी होनी चाहिए और इंग्लिश में आपको 30 वर्ड प्रति मिनट की एक्यूरेसी होनी चाहिए। दोस्तों इस प्रकार से आपको ऑन स्क्रीन पे लिया जाएगा। और टाइपिंग टेस्ट इन हिंदी कैंडिडेट रिक्वायर्ड यूज मंगल फॉन्ट्स का उनको सॉफ्टवेयर मिलेगा, मंगल का। और इसी प्रकार से आपको UR मॉक टेस्ट 2 मिनट पहले आपका एक मॉक टेस्ट भी होगा जिसमें आप टाइपिंग टेस्ट करके चेक कर सकते हो 2 मिनट पहले। उससे पहले कोई मॉक टेस्ट नहीं होने वाला है। दोस्तों इस प्रकार से ये आपके सामने पूरा निकल के आया है जीडीसी से। 5 स्ट्रोक मतलब 5 स्टॉक्स का एक वर्ड होगा। 5 स्टॉक्स यानी 5 की स्टॉक की का एक वर्ड माना जाएगा। इस प्रकार से मिनिमम 300 वर्ड्स और 1500 स्टॉक की होंगी, यानी मिनिमम 300 वर्ड्स का पैराग्राफ होगा और 1500 स्टॉक की होंगी उसमें। इसके लिए आपको वर्ड और हिंदी में आपको 250 वर्ड मिलेंगे और कम से कम 1300 1250 कीज होंगी, स्टोर कीज होंगी। और आपको जो हिंदी में टाइपिंग वो रहेगी एक्यूरेसी स्पीड, वो 25 वर्ड प्रति मिनट का देना होगा। दोस्तों और इधर इंग्लिश में आपको 30 वर्ड प्रति मिनट का रहेगा। 5 टोटल जो टाइम रहेगा पैराग्राफ का करने का वो 10 मिनट का रहेगा आपका। दोस्तों और इसमें 5% मिस्टेक आपको छूट रहेगी, 5% मिस्टेक की। लेकिन दोस्तों ऐसा ना करें, 5% मिस्टेक करने की बिल्कुल ना सोचें और आप 100% करके आएँ। दोस्तों और हम आपको बता दें इसमें एक बार एग्जाम्पल देके कि किस तरीके से किस फार्मूले के आधार पे आपकी टाइपिंग टेस्ट होता है। दोस्तों तो इसके लिए आप बने रहें वीडियो में, आगे तक देखते रहें। फिर से दोस्तों बता दें आपको, अपना लोगो यूट्यूब परिवार आप देख रहे हो जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। एडिट किया है BK मीना। एग्जाम्पल
एग्जाम्पल फॉर एक टाइपिंग टेस्ट ऑफ 10 मिनट, यानी 10 मिनट में एक आपको टाइपिंग टेस्ट करना है, उसका एग्जाम्पल दिया जा रहा है। टोटल स्टोर कीस, जो मतलब RRC का है उसमें टोटल स्टोर कीस है 1500, लेकिन हम 1600 लेके चल रहे हैं। इस 1600 के आधार पे आपको दिखा रहे हैं टोटल स्टोर कीस होंगी इसमें 1600। ये एक एग्जाम्पल के तौर पे बता रहे हैं दोस्तों आपको। ठीक है दोस्तों। वर्ड ऑफ टाइप्ड, मतलब आपको कितने वर्ड टाइप करने हैं, तो आपको 1600 में 5 का भाग दोगे। 16 एक वर्ड में कितने स्टोर कीस होंगी, 5 स्टोर कीस होंगी एक वर्ड में, मतलब आपको एक वर्ड में 5 स्टोर कीस रहेंगी। तो अगर आप 1600 में 5 का भाग दे दोगे तो आपको 320 वर्ड आ जाएगा। कितने आपको 10 मिनट के अंदर कितने वर्ड्स लिखने हैं, 320 वर्ड लिखने हैं दोस्तों। कितने वर्ड्स लिखने हैं, 10 मिनट के अंदर आपको 300 वर्ड्स का टाइपिंग करना है। तो दोस्तों इसकी एक्यूरेसी आपको बना के रखनी है। और जो आपकी टोटल मिस्टेक होंगी, मतलब मिस्टेकों की, आपसे मान लो टोटल मिस्टेक इसमें हो गई 19, मान लो आपसे 19 मिस्टेक हो गई दोस्तों, एग्जाम्पल के तौर पे मान लेते हैं आपसे 19 मिस्टेक हुई इसमें। तो अब आगे क्या होगा दोस्तों, इग्नोर मिस्टेक, आपसे मतलब कितनी मिस्टेकों की छूट दी जाएगी टाइपिंग टेस्ट में, वो आप देख सकते हो दोस्तों। 5% आपको टाइपिंग टेस्ट में छूट दी जाएगी। तो टोटल वर्ड कितने थे, 320। कितने वर्ड हैं, 320 इंटू 5/100। आप कैसे निकालोगे कितनी मिस्टेक की छूट होगी, तो 320 टोटल पर वो हैं, उसके बाद 5/100। तो इसको हल कर लो तो आपका परसेंट निकल के आ जाएगा। एक जीरो से एक जीरो करी, 5 एकम 5, 5 2 10, और 2 का भाग दिया इसमें 16। तो 16 मिस्टेक आपकी छूट रहेगी। कितने दोस्तों, 16 मिस्टेक आपको छूट मिलेगी। इसमें कितना मिस्टेक मिलने वाली है दोस्तों, 16 मिस्टेक। तो दोस्तों बने देखते रहो वीडियो को, और आपको हम अच्छे से। अब नेट मिस्टेक आपकी कितनी आई, नेट मिस्टेक कितनी आई, आपने मतलब 19 मिस्टेक की हैं और 16 मिस्टेक इसमें छूट है। तो आप कितने नेट मिस्टेक कितनी आई आपकी, 3 मिस्टेक आपकी नेट आई, मतलब आपने 3 गलतियाँ ज़्यादा कर दी हैं। तो दोस्तों अब आगे देखते हैं आपका कितने वो बन रहा है, इसमें कितनी स्पीड निकल के आएगी वो आपको दिखाते हैं दोस्तों। स्टैक्स ऑफ डिक्लेरेटेड नेट वर्ड स्पीड। अब नेट वर्ड आपकी स्पीड कितनी रहेगी, तो आपका 300 वर्ड में क्या आपकी माइनस करोगे, 3 मिस्टेक हुई थी 10 मिनट में, कितने मिनट में हुई, 10 मिनट में। तो टोटल मतलब तो कितनी हो गई, टोटल 30। तो इसमें आपका आ जाएगा 320 माइनस 30 बराबर 290 वर्ड 10 मिनट के अंदर। आपको 200 वर्ड 10 मिनट के अंदर करने हैं दोस्तों। तो जो आपने सही किया है वो है 290 वर्ड 10 मिनट के अंदर, आपने 290 वर्ड सही किए हैं। अब देखते हैं एक्यूरेसी क्या रहती है, इसका फार्मूला दिखा देते हैं अब आपको हम दोस्तों। नेट एबिलिटेड स्पीड्स, नेट एबिलिटेड स्पीड यानी नेट स्पीड निकालने के लिए आपका क्या स्पीड रहा पर मिनट, कितने वर्ड्स का स्पीड रहा, वो निकालने के लिए आपको लिखना होगा। फार्मूला इस प्रकार से ऊपर रहेगा, नंबर ऑफ टोटल वर्ड टाइपिड, नंबर ऑफ टोटल वर्ड टाइपिड, नंबर ऑफ मिस्टेक इंटू 10 बटे टोटल टेस्ट टाइम। टोटल टेस्ट टाइम कितना था आपके पास, 10 मिनट का था दोस्तों, कितना था, 10 मिनट का। तो नंबर ऑफ टोटल वर्ड टाइप आपको कितने करने थे, 320 आपको करने थे, लेकिन आपसे मिस्टेक कितनी हुई, 3 वर्डों की मिस्टेक हुई। ठीक है दोस्तों, 3 वर्ड मतलब 3 वर्डों की नेट मिस्टेक हुई थी इंटू 10 बटे 10। तो इस प्रकार से आपका आ गया 320। तो टोटल टाइपिड करने थे आपको 30 वर्ड की, आपको ज़्यादा मिस्टेक हो गई आपसे, तो और उसके बाद 10 का भाग देना है। तो आपसे इससे निकल के आया 290 बटे 10। तो एक जीरो से एक जीरो गई, तो आपके 29 वर्ड पर मिनट स्पीड आई। आपकी नेट स्पीड आई थी वो आई है, और आपकी नेट स्पीड आई है 29 वर्ड पर मिनट, और आपको चाहिए कितनी दोस्तों, 30 वर्ड पर मिनट। तो आप एक वर्ड से रह गए दोस्तों,
इस प्रकार से होता है इसका पूरा फार्मूला। इस प्रकार से आपका टाइपिंग टेस्ट होगा और इसी आधार पे आपका रिजल्ट निकल के आएगा टाइपिंग टेस्ट का। तो दोस्तों अगर आपको ये कैसा लगा, अच्छा लगा होगा, और आपको दिखा देते हैं। लेकिन जो RRC GDC जो एग्ज़ाम्स ले रही है उसमें आपको इंग्लिश में 300 वर्ड की टाइपिंग करनी है और टोटल स्टोर कीज होंगी 1500। उसी प्रकार से 250 हिंदी में आपको 250 वर्ड्स की टाइपिंग करनी है और टोटल कीज होंगी 1250। और जो आपको स्पीड लानी है वो इंग्लिश के लिए 30 रहेगी और हिंदी के लिए आपकी 25% रहेगी, 25 वर्ड प्रति मिनट। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।